अरे यार हिंदुओं के लाभ सकीना भी होली खेल रही है, अभी भाईजान को बता के आता हूँ मैं, रुको। भाई साहब नमाज का टाइम हो गया, सकीना अभी तक घर नहीं आई। यार सकीना बता रही थी मेरे को कोई कॉलेज में काम है इसलिए वो थोड़ी लेट छूटेगी। ये लो सरफराज भी आ गया। सरफराज अरे तू कैसे अक्का पक्का होके आ रहा, क्या बात हो गई? भाई जान वहाँ हिंदुओं के ला रहे ना, सकीना होली खेल रही है। वो तो बोल रही थी मेरे को कॉलेज गई हूँ मैं। नहीं वो हिंदुओं के ला होली खेल रही है सच में भैया। तोबा तोबा सकीना होली खेल रही है। हाँ भाई जान मैंने मेरी आंखों से देखा है सकीना को होली खेलते हुए। हाँ हिंदुओं के साथ चल के देखते हैं। अगर सरफराज तेरी बात सच हुई तो ये होली उनकी आखिरी होली होगी। आज मुझे मत रोकना ठीक है, आज चाहे कुछ भी हो जाए बोली सकीना। एक लिया भाईजान सकीना होली खेल रही है। सकीना क्या हो रहा है ये, तुम्हें हिंदुओं के साथ होली खेल रही हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम्हें पता है अपने धर्म में ये सब कुछ अलाउ नहीं है। भाईजान ये मेरी कॉलेज की फ्रेंड तो है। अच्छा कॉलेज तुम्हें फ्रेंड बनाने के लिए भेजा है मैंने? तुम्हें पता है इन लोगों ने, इन हिंदुओं ने अपने अब्बू का कत्ल कर दिया था क्या? भाईजान तुम भी 1947 की बात में लगे पड़े हो। अरे 1947 हुआ था क्या हुआ, मरे तो हमारे समाज के लोग थे ना, खून तो हमारे समाज के लोगों को भरा था ना। वो बात सही है भाईजान, लेकिन त्योहार सबके लिए समान होते हैं। त्योहार तुम्हारे लिए समान हो सकता है, हमारे लिए सिर्फ एक त्योहार है सिर्फ ईद का, और हम सिर्फ ईद बनाते हैं ना कि होली। सकीना क्या तुम भी होली खेलने वा करोगे? यार मैंने गुनाह कर दिया होली खेल के। हाँ ये अपने समाज अपने धर्म में ये गुनाह है। अरे भाईजान ऐसा कुछ नहीं है, आप त्योहार को त्योहार के तरीके से देखिए, आप तुम्हारे घर पे ईद मनाइए, हम पूरे परिवार के साथ में आपकी ईद देने आएंगे। मानता को तुम तुम्हारी जगह सही हो, अगर तुम्हारे तरह सारे हिंदू समाज सोचने लग जाए तो ये हिंदू मुसलमान का जो भेदभाव है ये खत्म हो जाएगा सारा। तो क्या हम सब मिलके आज से ही इस चीज की शुरुआत करें? ठीक है आज के बाद तुम हमारी ईदी बनाओ और हम तुम्हारी होली रंगों के साथ बड़े हौसोल्लास से बनाएंगे। मेरा ही बहुत मन करता होली खेलने का, मगर क्या करें बंधन में बने हुए हैं अपन। ठीक है तो तुझे आज इस बंधन से मुक्त करते हैं और तुम भी अपने हिंदू भाइयों के साथ होली खेलो। और हाँ भाईजान इस बार मैं भी दिवाली पे बहुत पटाखे छोड़ूंगा, मेरा भी बहुत मन करता है। तो ठीक है साबिर तू भी अपने हिंदू भाइयों के साथ आराम से फटाखे फोड़ सकते। भाईजान अपने तो आज से शुरुआत करते हैं, तुम अपने समाज को भूलकर हम अपने समाज को भूल एक दूसरे के प्रति ये होली रंगों की होली वापस से मनाते हैं। ठीक है हैप्पी होली भाईजान। ठीक है भाईजान हैप्पी होली। मेरे होठों से धुआं धार निकलती है जो बोली। हेलो नमस्कार दोस्तों, हैप्पी होली आप सभी को और आपके परिवार को। तो दोस्तों इस होली आप भी एकता के साथ होली मनाइए। हैप्पी होली। Jai Jai Shiv Shankar, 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 Shankar